स्वागत है आपका एनके कार ऑटोटेक में और एक नई वीडियो में फ्रेंड्स। गाड़ी जो आपके फ्रेम में दिख रही है Hyundai i20 न्यू वाली 2021 मॉडल 21-22 और इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है फ्रेंड्स। इसका स्टीयरिंग नॉइस कर रहा है, आवाज़ कर रहा है। मैं आपको दिखाऊं क्यों आवाज़ कर रहा है। वीडियो क्लियर। गाड़ी करता हूँ मैं स्टार्ट। ये मैं गाड़ी कर दिया हूँ स्टार्ट फ्रेंड्स। और ये देखिए ये आवाज़, ये देखिए हमारी मोटर आवाज़ कर रही है। मैं स्टीयरिंग चलाता हूँ इसका। ये इसके लिए हमें सब स्टीयरिंग खोलना पड़ेगा फ्रेंड्स। ये इसको मैं स्टीयरिंग को खोलता हूँ। स्टीयरिंग कवर असेंबली वगैरह ये सब खोलना पड़ती है। मैं आपको खोल के दिखाता हूँ फ्रेंड्स। ये इसके पेच वगैरह मैंने खोल रखे हैं फ्रेंड्स। अब ये इधर रहते हैं पेच, ये बोल्ट रहते हैं, ये रहता है बोल्ट और एक यहाँ रहता है। हमने पेच खोल लिया है, इसको हम निकाल लेंगे। मैं आपको दिखाता हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए कवर मैं निकाल लिया हूँ। अभी असेंबली कवर भी मैं निकाल लेता हूँ। ये देखिए ये देखिए गाड़ी करता हूँ मैं स्टार्ट। गाड़ी कर दिया हूँ मैं स्टार्ट। और ये देखिए फ्रेंड्स ये नॉइस आ रहा है। ये इतना कुछ सब खोलना पड़ जाता है, कवर वगैरह असेंबली कवर वगैरह ये सब खोलना पड़ जाता है फ्रेंड्स। ये मीटर का भी मैंने खोल रखा है इतना पीस, कहीं कोई डैमेज ना हो। वायरिंग के सर्किट भी मैं निकाल देता हूँ। ये भी निकाल देता हूँ मैं। एयरबैग का है अपना, पीले वायर एयरबैग के। इग्निशन का निकाल लेता हूँ मैं। चाबी स्विच, चाबी लॉक, इसका भी मैं लॉक। ये इसमें रहते हैं फ्रेंड 2 बोल्ट। एक 12 नंबर का नट ये रहता है और एक 12 का ये रहता है फ्रेंड्स इस साइड में, और एक 14 नंबर का बोल्ट ये रहता है। इसको मैंने खोल लिया है, मैं आपको निकाल के दिखाऊँ इसको। ये आ गया इसका बोल्ट और 2 मुझे नट ये खोल लेना है। ये न्यू वाली Hyundai i20, इसकी स्टीयरिंग मोटर ये रहती है फ्रेंड्स। खोल रखा, इसको निकाल देता हूँ मैं और आपको दिखाता हूँ कि दिक्कत इसी में है। ये न्यू मोटर हमारी देगी फ्रेंड्स। ये मेरे को साइलेंट चल रही है और ये है ओल्ड वाली। ये देखिए ये साउंड कर रही है। इस मोटर को हम चेंज कर देंगे फ्रेंड्स। ये न्यू और ये है ओल्ड वाली। नई मोटर मैंने लगा दिया हूँ इसमें। अब इसको फिट करके आपको नॉइस सुना के दिखाता हूँ, नॉइस हमारी गई या नहीं। स्टीयरिंग मोटर डाल दिया है फ्रेंड्स हमने इसमें
और ये देखिए हम स्टीयरिंग चला रहे हैं, हमारी कोई साउंड नहीं आ रही है। ये हमारी गाड़ी बिल्कुल परफेक्ट, इसमें कोई साउंड नहीं है। हमारा खरखर का साउंड आ रहा था, इंजन इसका ई मोटर का साउंड आ रहा था। हमने मोटर को चेक करके और इसकी मोटर नहीं डाल दी है। आपको मैं इसका चेक करने का प्रोसेस बताऊंगा, आप चेक कर सकते हैं। सिंपली इसको मोटर के ऊपर हाथ रख के आप इसकी वाइब्रेशन चेक कर सकते हैं। हमने भी इसी तरीके से चेक किया था। सबसे पहले तो हमें लगा था ये क्लॉक स्प्रिंग दिक्कत दे रहा है। हमने क्लॉक स्प्रिंग हटा के तब चेक किया था, उसका वीडियो मैं आपको दिखा नहीं पाया। फिर हमने एंड में यही पकड़ा कि इसकी फाइनली इसकी पावर स्टीयरिंग की मोटर ख़राब थी, उसमें से साउंड आ रहा था, तो हमने इसको रिप्लेस कर दिया है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।